शहर के मजाफाती इलाके नारसिंगी में गोली लगने की वजह से एक खातून जख्मी हो गई। ये वाकया नारसिंगी पुलिस स्टेशन के हुदूद में वाक़े गंदम गुड़ा में पेश आया। पद्मा नामी खातून अपने घर के पास कपड़े सुखा रही थी कि अचानक बंदूक की गोली आकर इसके पांव में लगी, जिसके नतीजे में खातून जख्मी हो गई। इसे इलाज के लिए हॉस्पिटल ले जाया गया। बताया जा रहा है कि इस इलाके के करीब मिलिट्री का फायरिंग रेंज से है। समझा जाता है कि फायरिंग प्रैक्टिस के दौरान एक गोली आकर खातून के पांव में लग गई। मजीद तहकीकात जारी है। इस वाक़े के बाद मुकामी अफराद में खौफ की लहर पाई जाती है, क्योंकि 15 दिन कबल भी यहां मिस फायर की वजह से एक मकान का शीशा टूट गया था।